नमस्कार पेरेंट्स। आज गोटे बहुत ही कॉमन टॉपिक पर आम कथा हाँ सेटा हूँ कोल्ड कफ बा थंडा काश। तो साधारणतः जमती आमर मनसून एक्टिविटी जिते स्टार्ट हो गला, वर्षा स्टार्ट है, सीजन चेंज है, शीत दिन स्टार्ट है, सांगे सांग पेरेंट्स मान बहुत वरी बढ़ी जाए जे छुआ को थंडा काश स्टार्ट हो गला। आउ क्लिनिक रे मध्य सबुठु मैक्सिमम जदि को पेशेंट यही टाइम आसते सेटा हूँ थंडा काश पेशेंट बा कोल्ड कफ पेशेंट। तो ये जो कोल्ड कफटा कौन कहीं हुए, केमती यार ट्रिटमेंट करा हुए, कौन केतेबेले आमे एथिपाई वरिड होबा से विषय आज आम डिस्कस करबा ये शॉर्ट वीडियो रे। तो कोल्ड कहले साधारणतः आम जो थंडा कहले कौन बुझे, जदि छुआर नाकरू आखिरू चारिआडू पानी बाहर, जदि से छिंकुची बहुत छिंकिला बेले तार सिंघाणी बाहर, जदि नाक बंद हो जाउची से निश्वास नेला बेले ताकू नाक चोक होकरी कष्ट होची बा बहुत नॉइजी ब्रीदिंग होची, एगुड़ाक साधारणतः आम थंडार सिम्पटम बा कोल्ड सिम्पटम कही था। आ जितेबाला छुआ काशिबा आरंभ करुच्ची तार काश आइदर सुखिला सुखिला टाइप रो पारे, लहरा काश हो पारे बा घड़घड़ काश हो पारे, एगुड़ाक आम काश कफ बा काश कहूचे। तो ये जो थंडा काश हुए कहीं आम देखे ये जितेबाला सीजन चेंज होची, जितेबाला मनसून एक्टिविटी स्टार्ट होची बा विंटर स्टार्ट है, जितेबाला टेम्परेचर रे सडन चेंजेस आसला, वेदर चेंज है, सेतेबेले साधारणतः देखा जाए केते गुडे वायरल एक्टिविटी बढ़ी जाए। ये वायरस गुड़िक मे बी एडिनो भाइरस हो पारती, मे बी कोरोना भाइरस हो पारती, मे बी नाजो भाइरस हो पारती, विभिन्न प्रकार भाइरस द्वारा आमर थंडा सर्दी स्टार्ट होता है। मेजॉरिटी ऑफ जो छुआ मानक जो थंडा काश होता है सेटा साधारणतः वायरल इंड्यूस्ड बा एलर्जी इंड्यूस्ड। तो भाइरस जो गुड़ा मु भाइरस ना नेली से भाइरस गुड़िक साधारणतः गोटे सर्ट ड्यूरेशन पाई नाकरू पानी गड़िबा, छिंकिबा, काशिबा सिम्पटम हो पारे, बेले बेले या संगे ज्वर भी आसपारे। आउ साधारणतः यहाँ गोटे सर्ट लिव डिजीज, एटा वायरल एक्टिविटी 6-7 दिन मध्य माइल्ड कोर्स रे एटा ठीक हो जाए। जितेबले छुआ किछि दिन वायरल थंडा काश द्वारा आक्रांत हुए, बेले बेले तादरे सेकेंडरी बैक्टेरियल इन्फेक्शन होता है, तो हठात ज्वर बढ़ी जाए, काश बढ़ी जाए। साधारणतः आम देखचे जमी छुआर प्रथम 2-3 दिन टिके नाकरू पानी बाहर अल्प अल्प काश होता, सडनली तार ज्वर बहुत हाई हो गला, बहुत जोर काश है, तो सेटा मे बी से भाइरस सांगे किसी गोटे बैक्टेरियल इन्फेक्शन होची। कारण भाइरस इन्फेक्शन द्वारा जितेबाला आमर सिक्रिशन बढ़ी जाउची, जितेबाला छुआ ऑलरेडी आक्रांत अच्छी, तार इम्यूनिटी टिके लो रे अच्छी, सेतेबाला ता उपरे विभिन्न बैक्टेरिया मध्य इन्फेक्शन करिपारे। बट साधारणतः ऑलमोस्ट 90-95% थंडा सर्दी काश छिंक भाइरस बा भूताणु जनित रोग एगुड़िकर विशेष किसी ट्रिटमेंट दरकार ना, एगुड़िक सेल्फ लिमिटिंग कोर्स मिनिमम मेडिसिन रे ठीक हो जाई पारे। तो यहाँ हूँ कहीं आमर थंडा काश हो। तो ये आम गोटे दुटा जिनस पेरेंट्स मैंने सब मन रखा कथा, कारण थंडा काश टी स्टार्ट है माने विशेषकर ये जो कोविड एरारे बा पोस्ट कोविड एरारे आम पेरेंट्स मैंने बहुत भयभीत हो जाए, मो छुआर थंडा हो जाए, मो छुआर काश हो जाए, ज्वर आसूची। तो ये आमको मन रखा दरकार एगुड़िक भूताणु जनित रोग बा भाइरस रोग जोटा कि सेल्फ लिमिटिंग, आम चाहिए आपको रोकीपर ना, यार कौन प्रिभेन्टिव ना। जितेबाला घरे कौन बड़ लोक माने आमर पेरेंट्स को हो बा ग्रांड पेरेंट्स को हो, क्या जदि घरे थंडा काश सर्दी अच्छी ताहले सेटा वायुमंडल रे से माने एयरबोर्न डिजीज हिसाब से छुआ को इन्फेक्शन करें। आम चाहिए भी आपको रोकवा बहुत कष्ट। हाँ, जदि टिके डिस्टेंस मेंटेन करवा, मास्क यूज करवा, छुआ को मुँह लगे गेला करवा अवॉइड करवा, हुए तो थंडा काश बड़ मान को हेले भी छोट पिला को न डेई पारे। बट यूजुअली छोट पिला माने या पे बेसी प्रोन से हबार चांस अधिक थाए। किंतु गोटे कथा ये मन रखा जे आम नाकरू पानी गड़ुचे कहीं, कौन सी गोटे भाइरस इन्फेक्शन है बा कौन सी डस्ट इनहेलेशन है बा कौन सी एलर्जी है, आमर बॉडी चाहूँगी जे किसी गोटे सिक्रिशन किसी गोटे पानी बाहरी से गुड़ाक आम केमती बॉडी रो बाहर करदे। तेणु यूजुअली गोटे भाइरस अटैक हेले सबु प्रकार सिक्रिशन बढ़ी जाउची, कारण जो लोकल एरिया रे भाइरस काम करुच्ची बा जोठी अटैक करुच्ची, नाक हो, गला हो, तंटी हो, आमर श्वासनली हो, नाजल पैसेज हो, सबुथुरु आमर जो सिक्रिशनटा जो लिक्विडटा फ्लो करुच्ची जे सेटा को एलिमिनेट करबा पई। तो रादर थंडा सर्दी गोटे प्रोटेक्टिव फेनोमेना। बेसी समय आमर देखा जाए जदि आम थंडा को एग्रेसिवली ट्रीट करवा, जदि मेडिसिन द्वारा आम नाकरू पानी बाहर ताको बंद करने को चेष्टा करवा, हुए तो सबू सिक्रिशन ड्राई है गोटे काश अटैक हवा बा बेसी जोर रे काश हवा साधारणतः बेसी कॉमनली होता है।
तेणु जो बहुत समय पेरेंट्स माने डेस्परेट होकर डॉक्टर को कहते जे मो छुआर नाकर बहुत पानी बाहर सार केमती बंद हो मेडिसिन दिंतु सब बड़े मन रखु जे नाकरू पानी बाहर गोटे मिनिमम वायरल इन्फेक्शन रो सिम्पटम जोटा कि बॉडी पाई प्रोटेक्टिव सेटा आमको साहाय्य करुच्ची छुआ को साहाय्य करुच्ची हाँ सेटा डिस्ट्रेसिंग सेटा टिके कष्ट दब छुआर नाक बंद होकर सी टिके विरक्त हम ठीक भाव में खाइबनी राति शोबनी तो आम सिम्पटोमेटिक ट्रीटमेंट मिनिमम डोज रे ताको करवा उचित। एग्रेसिव ट्रीटमेंट बहुत हाई पावर थंडा मेडिसिन दे नाकरू पानी बाहर बंद करवा आमर टार्गेट हवा उचित नुह। नाकरू टिके टिके पानी बाहर ले भल सेटा वायरस बा कौन से एलर्जी कौन से जो इरिटेशन होची सेटा को एलिमिनेट करने को हेल्प करुच्ची। सेमती काश काश द्वारा आम कौन करुचे जे आम कासिकी आम भितर जो सिक्रेशन अच्छी सेगुड़ाक क्लीयर करने ट्राए करुचे। छोट पिला साधारणतः कफ निजे निजे वॉलंटरीली काढ़ी पारंतनी यही काश द्वारा तांकर से जो सिक्रेशन अच्छी जोटा अधिक हो जाउची सेगुड़ाक क्लीयर होगा ट्राए करुच्ची बा तंटी जदि इरिटेशन होची सेटा क्लीयर होगापी ट्राए होची। तेणु सबुबले काश गोटे प्रोटेक्टिव फेनोमेना जोटा आम भितर अच्छी सेटा बाहर को आसिया को ट्राए करुच्ची। मु सबुबले से बुझाई थाए जे काश को भी एग्रेसिव ट्रीटमेंट दरकार नहीं। जेतेबेले आम काश को ट्रीटमेंट करने को ट्राए करुचे गोटे किसी एक्सपेक्टोरेंट बा किसी ब्रोंकोडायलेटर दौचे से बहुत प्रकार साइड इफेक्ट अच्छी। दिन दिन धरी बहुत दिन पर्यंत काश सिरप दबा द्वारा आमर हार्ट रेट बढ़ी थाए छुआर ट्रेमर स्टार्ट हो जाए से थरी पारे। तेणु एगुड़ाक साधारणतः कफ सिरपर लॉन्ग टर्म यूज रे साइड इफेक्ट। तेणु जेतिकी दरकार डॉक्टर परामर्श रही केबे केबे कफ सिरप दरकार पड़े। अदरवाइज जदि आमे आमर जो इरिटेशन होची थ्रोट इरिटेशन होची ताकू टिके सुदिंग करने को ट्राए करवा किछिटा घरेलू रेमेडीज जमती कि किछि नहले उषुम पानी छुआ को बारंबार पीवा को द्वा ता द्वारा काश रिलीफ होता है। नेचुरली काश रिलीफ हवा सब बेले आमर बेटर रादर देन बहुत गुड़ी मेडिसिन यूज करवा बा लॉन्ग टर्म काश सिरप दबा छुआ को बहुत हार्म करि पारे। सेमती बहुत समय पेरेंट्स माने भावती जो छुआ काशी काशी जिते बांती करदे बांती रे जो नालुआ नालुआ देखा जाउची सेगुड़िक कफ मु समस्त को सब बुझाए जे कफ आमर चेस्ट बा लंग्स रे अच्छी बा श्वासनली भितर अच्छी सेगुड़ाक सेते परिमाण न थाए जे बांती रे भग भग बाहर जीव। बांती रे जो नालुआ नालुआ आमे देखुचे सेगुड़ा आमर पेटर सिक्रेशन पेटरू आसुची सेगुड़िक कफ नुह। तेणु बांती हेले बा बांतीटा नालुआ देखागले सेटा साधारणतः छुआर कफ बोली कुहाजिबो नाही। जेतेबेले छुआ घड़ घड़ होई कासुची तार काशटा ओदा छुड़ा गलानी काश कंटिन्यूअसली होची शोला बेले छुआ काशी काशी उठी पड़ुची बा काशी काशी बांती कर दउची साधारणतः सेगुड़ाक मे बी कफर लक्षण डॉक्टर चेकअप करवा दरकार। सेतेबेले आमे छुआ को डॉक्टर को परामर्श ही मेडिसिन दबा उचित। जेमती आमे अन्य वीडियो रे डिस्कस करिचे टिके थंडा काश हो पेरेंट्स माने एंटीबायोटिक दवा पई जबरदस्त करती बा निजे निजे एंटीबायोटिक दवा स्टार्ट कर दियंती बा पुराना प्रेस्क्रिप्शन देखि निजे निजे छुआ को एंटीबायोटिक दियंती जोटा कि निहाती छुआ पई बहुत हार्मफुल अननेसेसरी एंटीबायोटिक दवा द्वारा तार एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बढ़ी थाए। काश थंडा तो ठीक हुए ना ता द्वारा अधिक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए। तेणु ये सब जिनस आदौ करवा उचित नुहे। तो जमती आम डिस्कस कले जे थंडा काशर सिम्पटोमेटिक ट्रीटमेंट ही हेबा उचित। केवल थंडा काश जदि छुआ को कष्ट दौची तार रेगुलर लाइफ रे तार रेगुलर स्लीप रे ताको खाइबारे डिस्टर्ब करुची ताहले सेगुड़िकर ट्रीटमेंट दरकार। अदरवाइज कौन सी एग्रेसिव ट्रीटमेंट बिना मध्य थंडा सर्दी आपे आपे ठीक हो जाए। तो होम रेमेडीज रे आमे जेमती जानूचे गोटे कथा कहबी जे जो बहुत समय पेरेंट्स माने होमियोपैथी बा आयुर्वेदिक मेडिसिन ट्राई करती जदि आपण माने से पर्टिकुलर विभाग डॉक्टर को देखाई परामर्श करी से मेडिसिन दौरान ठीक अच्छी नचेत निज इच्छा होमियोपैथी आयुर्वेदिक मेडिसिन अननेसेसरी यूज करने ठीक नुहे। बेले बेले ये मेडिसिन गुड़िक विषय आम जानी न थाए तार साइड इफेक्ट विषय जानी न थाए जोटा कि छुआ को हार्म करि पारे। तो घरेलू रेमेडीज कहले आम साधारणतः भावे जे किछि भी जिनस जोटा आमर इरिटेशन जो तंटी इरिटेशन होची छुआ को तंटी गदगद हो काश आसूची ताकू टिके रिलीफ दरकार से सब जिनस को रिलीफ करने आम जो मेडिसिन गुड़िक बा घरेलू रेमेडीज जोड़ा दिए सेगुड़ा होची होम ट्रीटमेंट ऑफ कफ कोल्ड। साधारण देखा जाए जदि छुआ को उषुम पानी पियाइबे बारंबार काश कमिबारे सेटा बहुत हेल्प करता है। थंडा काश थिला बेले एडिक्वेट अमाउंट ऑफ वाटर और ओआरएस निहाती दरकार कारण आम जिते पानी पीबा
आमर सिक्रेशन गुड़ाक सेते डाइल्यूट हम और सेगुड़िक बाहरी जावा बा क्लीयर हो सेते सुविधा हम। आउ गोटे कॉमन जिनस जोटा पेरेंट्स मानकर सब डाउट रही है जे थंडा काश समय कोटा खाइब बा कोटा खाइबनी। मु सब एडवाइज करे हाँ डेफिनेटली जितेबाला सीजन चेंज होची जितेबाला किसी टेम्परेचर ड्रॉप करुच्ची बा हठात वर्षा स्टार्ट होची से समय छुआ मानक ट्राई करंतु अनहाइजेनिक फूड विशेष करी फास्ट फूड खाद्य फिजी ड्रिंक्स लाइक कोल्ड ड्रिंक्स आइसक्रीम्स थंडा जिनस सीधा फ्रिज रु खाड़ी एगुड़िक निहाती अवॉइड कले भल कारण तो सडन जितेबाला टेम्परेचर चेंज होची वायरल एक्टिविटी अच्छी जदि आमे हठात करी छुआ को गोटे अति कोल्ड जिनस दौचे बा आइसक्रीम यूज करचे बा एक्सेस चॉकलेट से खाऊचे सेतेबेले थ्रोट इन्फेक्शन हबार चांस टिके बढ़ी थाए। किंतु जेतेबेले थंडा सर्दी होईची सेतेबेले सेमती छुआ नॉर्मल तार रेगुलर डाएट खाई परिबो ताको कोनोसी खाद्य रे रेस्ट्रिक्शन दरकार नै। कोनोसी फल कदली खाइबा द्वारा फ्रूट जूस पीवा द्वारा थंडा हेई न थाए। थंडा बेले छुआ तार रेगुलर डाएट खाइबा उचित एवं भल भाव में पानी पीवा उचित। गोटे नाजल सालाइन ड्रॉप यूजुअली डॉक्टर माने प्रेस्क्राइब करथांती जो गुड़िक कि बहुत साधारण मेडिसिन बट यही थंडा काश समय तार रोल बहुत अधिक। छोट पिला मानकु बारंबार जेतेबेले नाक चोक होची बा नाक स्टफी लागुची आमे सालाइन नोज ड्रॉप नाकरे यूज करवा उचित। मेडिकेटेड ड्रॉप गुड़िक निहाती अवॉइड करवा दरकार। सालाइन ड्रॉप प्रति 6 घंटे गोटे गोटे ड्रॉप दी नाकरे जदि अप्लाई कराहब ताले छुआर जो घड़घड़ साउंड होची ताको जो कंजेशन होची सेटा रिलीफ हो परिबो। बेले बेले आमे जेमती गोटे वीडियो को बनैचे इनहेलेशनल थेरापी उपरे आमे छुआ को मेडिसिन न दे इनहेलेशनल थेरापी द्वारा मध्य तार थंडा काश रिलीफ पाई सिम्पटोमेटिक रिलीफ पाई ताको हेल्प करि परिबा। तो यही थंडा काश आमे केते बेल वरीड हबा जदि छुआर काश 7 डेज ठारू अधिक लागि रहिची काश सांगरे जदि हाई फीवर ज्वर परसिस्ट करूची घरे समस्त को थंडा काश ज्वर प्रबल मात्रा रे आक्रांत करिची छुआर जो काश होची साधारणतः प्रत्येक थर सीजन चेंज बेले तार काश होची काशटा शोइला बेले बढ़ी जाउची काश होई छुआ पेली हवा आरंभ करुची तार ब्रीदिंग डिफिकल्टी बा निश्वास नबारे ताको असुविधा होची से सब समय आमे डेरी न करी डॉक्टर को ए काश कफ को चेकअप करवा दरकार। तो मु भाबुची एई जो वीडियो रे आमे नॉर्मल जो थंडा काश छुआ मानकर होची सेटा काहे हुए कोथि पई हुए केतिक मात्रा रे तार ट्रीटमेंट करवा केते बेले ता पई वरीड हबा ए सब विषय पेरेंट्स माने जानि पारले से मानकु ए वीडियो देखथिबारो मु धन्यवाद दउची। नमस्कार।